देखिए वीडियो के अंदर क्या दिखाया गया है। तेंदुआ है जो पेड़ पर थाक लगा रहा है किसकी, शेरनी के बच्चों की, जो कि एक गुफा सी, मतलब जहाँ पर ये बच्चों को जन्म देती हैं, पालती हैं, उसको वो पेड़ पे से देखता है। ये वीडियो के अंदर दिखाया गया है। लेकिन ये भी दिखाया गया है कि उस क्षेत्र में थोड़ी सी हरियाली थी तेंदुआ के नीचे, और ये जो शेरनी के बच्चे जहाँ पे रह रहे हैं, वहाँ पे थोड़ा सा सूखा सा जंगल सा दिखाया गया है वीडियो के अंदर। लेकिन शेरनी को पता लग जाता है कि तेंदुआ उसके बच्चे का शिकार करने के लिए आ रहा है, और वो धड़ाक देसी पीछे से अपने बच्चों के पास पहुंच जाती है, और फिर तेंदुआ दुम हिला करके भाग करके पेड़ पर चढ़ जाता है। इसको बोलते हैं माँ का